Good morning students, I am Ashutosh and you are welcome to my online classes. Students, आज वर्ड फैमिली के साउंड ऑफ IST हम लोग जानेंगे जिसका उच्चारण होता है ईस्ट की तरह, ईस्ट। और आज है आपका पार्ट 35। तो चलिए जानते हैं वर्ड फैमिली के राइमिंग वर्ड्स FIST। इसको पढ़ेंगे हम लोग फिस्ट। देखें क्या हुआ ये जो फ है इसके इधर से बाएं से जो छोटा ई की मात्रा है ना, वो लगा है। ये हो गया फिस्ट। फिस्ट फिस्ट मीन्स मुट्ठी। फिस्ट मीन्स मुट्ठी। MIST इसको पढ़ेंगे मिस्ट। मिस्ट मिस्ट मीन्स कोहरा, धुंध, कुहासा जो होता है ना, जिस दिखता नहीं है, अगल बगल सफ़ेद सफ़ेद हो जाता है, खास करके ठंडे के दिनों में या फिर जहाँ पे धुआं वगैरह होता है तो फॉग टाइप का। ओके मिस्ट मीन्स धुंध, मतलब साफ साफ नहीं दिखना। ये है आपका ट्विस्ट। ट्विस्ट ट्विस्ट मीन्स मोड़। जलेबी में कितनी बहुत सारी मोड़ होती है ना, तो ट्विस्ट मतलब जहाँ पे घुमावदार कोई चीज़ होती है। जैसे कुछ वर्ड होते हैं उसमें जीभ हमारी जल्दी से पलटती नहीं है, वो उसको कहा जाता है टंग ट्विस्टर। ओके, जीभ को एकदम मोड़ मार देने वाले, तो ट्विस्ट मीन्स मोड़। ओके, आगे है साइकोलॉजिस्ट। साइकोलॉजिस्ट देखिए यहाँ भी लास्ट में इस्ट लगा हुआ है। साइकोलॉजिस्ट, साइकोलॉजी मतलब क्या? मनोविज्ञान। हाँ, मन से संबंधित जो विज्ञान है उसको बोलते हैं मनोविज्ञान। ओके, तो साइकोलॉजिस्ट मतलब हो गया मनोवैज्ञानिक। ओके, मनोवैज्ञानिक, मन से संबंधित जो वैज्ञानिक है उसको बोलते हैं साइकोलॉजिस्ट। ओके, LIST means list। लिस्ट मीन्स सूची। हाँ, हम लोग बनाते हैं बच्चों की लिस्ट, लोगों की लिस्ट, सामान की लिस्ट। बाजार कुछ खरीदने जाते हैं तो भूल ना जाएं, इसलिए एक रफ पेज में हम लोग इसकी लिस्ट बनाते हैं। ओके, सिस्ट। ये क्या हुई? ये तो एक तरह का पत्थर, एक तरह की चट्टान होती है। आप पढ़ेंगे ज्योग्राफी में, आप 6-7 में चले जाएं तो आप जानेंगे कि एक तरह की रॉक होती है, एक चट्टान होती है, उसको सिस्ट बोलते हैं। ओके, चलिए आगे जानते हैं प्रिस्ट। PRIST, प्रिस्ट। प्रिस्ट मीन्स मंदिरों में होते हैं पुजारी, उसको प्रिस्ट बोलते हैं, पुरोहित। ओके, पुरोहित या पुजारी। आगे है, ये भी है आपका रिस्ट। ठीक है, ये WRIST, रिस्ट। रिस्ट मीन्स कलाई। ये घड़ी हमने कहाँ पहनी है? कलाई में, तो रिस्ट मीन्स कलाई। ओके, तो ये थे साउंड ऑफ IST जिसका साउंड आता है ईस्ट की तरह। और चलिए एक बार और रिवीजन करते हैं। फिस्ट, मिस्ट, ट्विस्ट, साइकोलॉजिस्ट, लिस्ट, शिस्ट, रिस्ट, रिस्ट। ओके, तो इसको ऐसे पढ़ते हैं। मुझे लगता है पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली कक्षा की अगली वीडियो में एक नई साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।